जाओ मैम। एक मिनट सोशल डिस्टेंसिंग प्लीज, थैंक यू। जगह दो करने के लिए थोड़ा थोड़ा सा Thank you.
So good to see you, ma'am, after so long. Thank you so much. Tell us about this initiative, how important, you know, for everyone to help the people who plays a very important part, especially in the COVID time. It's all about frontline work and you are helping them out and providing them free rent. Not me, but the gentleman over here, Mr. Anil Murarka, is the one who has provided the raincoats for this particular time and date. But I think definitely it is, I think COVID has taught us, hum sabko sikhaya hai ki, you know, that we all need to help out. Hum sabko madad karne ki zarurat hai. We are all here for the other person. Aur I think our humanity is being, you know, we're discovering our humanity again. And, you know, jab hum, matlab hamara ghar saaf karte hain, toh suddenly sabko pata chal gaya ki kitna kaam jata hai usme saaf karne ke liye. Toh then, to clean the city is a much, much bigger task. And these people have been going ahead and doing exactly that for throughout all this time. A lot of us in this pandemic have stayed at home. Hum sab ghar baithe dekh rahe hain ki hamari city, hamara desh, you know, kya kar raha hai. But these people have been out there working day in and day out. And hats off to them. Despite everything, they have gone, despite all this entire pandemic, they have gone out, they have cleaned the sewers, they have cleaned the streets. They have recently wo cyclone bhi aaya tha jahan pe kitne ped gir gaye the hamari city mein, and I'm part of Juhu, so I know for a fact that the next day itself, that dusre din hi actually aapne itna
इतने पेड़ गिरे थे उस दिन बिकॉज आई नो बिकॉज आई ट्राइड टू गो आउट एंड आई कुडंट बट द नेक्स्ट डे इटसेल्फ द रोड्स वर क्लियर यस द ट्रीज वर ऑन द साइड बट द रोड्स वर क्लियर एंड दे वर पॉसिबल सो दैट इन इटसेल्फ इज वेरी कमेंडेबल टू द बीएमसी एंड आई रियली थिंक दैट दिस इज द टाइम व्हेन पीपल लाइक देम शुड बी ऑल्सो गिवन एनकरेजमेंट हमको डेफिनेटली उनकी तरफ मतलब एक शाबाशी देनी पड़ेगी क्योंकि जो काम हम नहीं कर सकते हम ये काम नहीं कर सकते आम आदमी नहीं कर सकता है जो काम हम आम आदमी नहीं कर सकता है वो ये लोग कर रहे हैं तो डेफिनेटली आई थिंक रेनकोट इज द लीस्ट दैट वी कैन डू फॉर देम बट हैट्स ऑफ टू ऑल ऑफ यू आई रियली थैंक देम And the job that you are giving them, you are distributing the raincoats to them, we could see the smile on their face. How much smile it brings to you all also? Like it's like just celebrity coming and giving them to I think it's, I what can I say, I'm very grateful that I'm a celebrity. I'm very grateful that I can bring a little bit of joy to them. And agar unki himmat thodi si badh sakti hai, kyunki main yahan pe hoon aur main unke haath mein ek raincoat de rahi hoon, to mujhe lagta hai ki bahut ये बहुत आम चीज़ है जो मैंने की है लेकिन आई डेफिनेटली होप दैट इट हेल्प्स देम इन एनी विच वे हु इंस्पायर यू अ लॉट यू नो अभी थोड़े वक्त पहले जैसे आपने काउते का जिक्र किया युग और अजय सर दोनों आए थे उन्होंने भी एक पेड़ लगाया हु इंस्पायर यू अ लॉट हु इंस्पायर्स मी अ लॉट यू नो इट्स नॉट एनी वन पर्सन इन पर्टिकुलर लेकिन अगर आप देखो तो आई थिंक द पीपल हु इंस्पायर मी द मोस्ट इज द कॉमन मैन I have seen so much kindness. इतने लोग खड़े हो गए हैं इस कोविड टाइम में और हाँ आई हैव टू से कि ये पैंडेमिक की वजह से यू नो काफ़ी कुछ बुरा भी हुआ है लेकिन इस पैंडेमिक ने हमको एक चीज़ सिखाई है कि एक अच्छाई है जो हमारे नेबर्स में है जो हमारे रस्ते के लोगों में है एवरीबडी हैज स्टूड अप सब ने कुछ ना कुछ अपने हाथों से शुरू किया है somebody is distributing free food, somebody is distributing mask, somebody is distributing ventilators, सब ने मतलब मिलजुल के डिसाइड किया है कि हम एक साथ लड़ने वाले हैं एंड एंड दे आर नॉट फाइटिंग फॉर themselves, दे आर फाइटिंग फॉर somebody else whom they don't know. सो आई थिंक इन अ सिटी लाइक बॉम्बे जहाँ पे हम लोग रहते हैं हम कभी ये सोचते नहीं कि हमारी गाड़ी में साइड वाली गाड़ी में कौन है या हमारी बिल्डिंग में अगर हम रहते हैं तो हम ऑफन ये जानते नहीं कि हमारे नेबर्स का नाम क्या है या जो भी है सो आई थिंक कहीं ना कहीं इस पैंडेमिक ने एक अच्छी चीज़ ज़रूर की है हमने कि हमको ये अपनी खुद की और दूसरों की ह्यूमैनिटी ज़रूर दिखा दिया है एंड आई एम रियली ग्रेटफुल फॉर दैट there for the civic cause and you know social cause you've always been in the front line you know how do you feel when Kajal ma'am is also here and you stand for the initiative guys well bhai main aksar ye bolta aaya hu aaj hi hoy jo rahi bolunga awam tak pahunchne ke liye bollywood bahut zaruri hai aaj ek anil murarka awam ko kuch bolega to shayad awam ki baat samajh mein kabhi nahi aayegi but when it's a bollywood face is talking it makes the entire difference that's the impact what is matters about विश्वास मैं तो सबसे पहले वही आदर मैडम को धन्यवाद देना चाहूँगा बीएमसी की तरफ से जो भी काम हुआ है वो काम को एक्नॉलेज पहली बार मैं देखा हूँ कि काफ़ी लोग सामने से आके सेलिब्रिटीज है वीआईपीज है और कॉमन सिटीजन्स भी है जो सामने से हमको मैसेजेस करते हैं कि हम वहाँ पे अच्छे हुए थे हमको ये मदद मिली वो मदद मिली मैं कहना चाहूँगा अजय सर ने भी सोशल कॉज के लिए शिवाजी पार्क में एक बीएमसी के लिए पूरा कोविड सेंटर बनाया है अक्षय सर ने केवीएस के लिए हमारे यहाँ पे डोनेशन दिया हुआ है तो इन्होंने जो सेंसिटिविटी दिखाई है वो सेंसिटिविटी कोविड के माध्यम से हमारे पास इतना रिसोर्सेस मिल गए ताकि हमको काम करने में हमेशा मोटिवेशन मिल गया और फाइट करने के लिए जो भी रिसोर्सेज थे वो सब हमारे इंटरनल हमारे एज एन ऑर्गेनाइजेशन से तो थे ही बट सामने से जब मिल के आए तो एक संघ प्रवृत्ति टीम वर्क जो होता है वो टीम हमको देखने को मिला कि सिटीजन्स भी हमारे साथ में तो ये सबसे बड़ा गेन समझूंगा मैं और ये छोटा सा सोशल कॉज के लिए मैडम ने भी समय निकाला अनिल जी ने मेंशन किया सानिया मैडम है एंड द होल शो के जो मेन नोडल अनुषा मैडम है मेगा फाउंडेशन की तरफ से उनका मैं सबका धन्यवाद देना चाहूँगा आप सब लोगों का आपका भी धन्यवाद देना चाहूँगा क्योंकि मैडम यहाँ आती है वो हर जगह पे जो मैसेज पहुँचेंगे तो आप हैं हमारे अम्बेडकर और हम चाहते हैं कि जो भी काम होता है वो डिमांड सप्लाई का गैप तो है ही बट सर्विसेज जो मिलती है लोगों के लिए सिटीजन के लिए वो सर्विसेज हम आप मिल के इसको इम्प्रूव करना कोशिश करनी चाहिए
आप सब लोग आए हैं, हमेशा ऐसे जुड़े रहेंगे तो और भी कुछ ना कुछ काम करते रहेंगे ताकि एक सिटी सोसाइटी को हमेशा के लिए अपन उनको जो अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी है, एक सेंसिबिलिटी है या सेंस ऑफ ओनरशिप है, वो सब हम इसमें देख सकते हैं। जो काम करने वाले होते हैं उनको समझ में आता है कि काम कितनी बड़ी चीज होती है, कोई काम छोटा नहीं होता, कोई काम बड़ा नहीं होता है, काम काम होता है। और आई थिंक ऐसे मतलब ऐसे टाइम पे पैंडेमिक में सचमुच पता चलता है कि किस चीज़ की कितनी ज़रूरत होती है। सो आई थिंक जैसे मैंने कहा, देयर इज नो मैसेज रियली, आई जस्ट थिंक दैट वी शुड डेफिनेटली अपलॉड दीज पीपल हु आर डूइंग थिंग्स दैट वी कैन डू फॉर अस। थैंक यू। थैंक यू। मैं तो एक सिंगर हूँ, तो दो लाइन सिंगिंग में करके आपको बताऊंगी मैं क्या चाहती हूँ, मेरी फीलिंग्स क्या है। हर कदम इतनी जंग है, जीत जाएंगे हम, जीत जाएंगे हम, तो अगर संग है। थैंक यू सो मच आप लोगों का। थैंक यू। आई एम वेरी ग्रेटफुल दैट एवरीबॉडी केम हियर टुडे। अनिल जी थैंक यू सो मच फॉर डोनेटिंग टू पीपल हु बीन डोनेटिंग देयर लाइफ टू अस। थैंक यू ईश्वर जी टू मेक दिस हैपन। थैंक यू काजल जी एंड थैंक यू सानिया। थैंक यू। I think all of you make a world of a difference to us. Let us all make green again. Thanks for us. Thank you. Thank you so much. One picture, sir. Sir, ek picture kar lete hain sir. Yeah, come. Let's finish this. Rukiye ma'am. चलो चलो साथ